لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام وتحية والإكرام على نبينا المؤيد ورسولنا المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب العالمين بالقاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهدينا لا سيما ابن أمه وصفيه ونجيه وباب مدينة علمه وكتاب صحيفة فهمه والكاشف عن كربه وباعث والنعم في بيته ولباسه زينة المحراب والمسجد والمنبر ساق السلسبيل والتسنيم والكوثر فاتح بدر وحنين وخيبر امام المشرقين ساجد القبلتين والد الحسنين الذي لم يعبد صنما طرفت عين امام المشارق والمغارب مظهر العجائب والغرائب نقطة دائرة المطالب مطلوب كل طالب وغالب كل غالب مولانا علي بن ابي طالب. صلاةً كثيرةً ناميةً متواليةً ومتكثرة ولعنة الله على أعدائهم ومخالفهم ومعاندهم والشاكين فيهم أجمعين. اللهم لنسل من قريش وجبتها وطاغوتها وفقها وابنتها الذين خالف أمرك وانكر وحيك وجحد إنعامك وعصي رسولك وقلب دينك وحرف كتابك. أما بعد، فقد قال المهدي عليه الصلاة والسلام في ابنة رسول الله صلى الله عليه وآله لي أسوة حسنة. صلوات پڑھیں محمد وعلى محمد علیہ وسلم. اللهم صل على محمد. ظہور امام کی تعجیل کے لیے، جنت البقیع کی تعمیر کے لیے، جو لوگ بھی عزائے فاطمیہ میں آج کوشاں ہیں ان سب کے نیک توفیقات کے لیے، بیماروں کی صحت یابی کے لیے، خصوصاً مجلس سے پہلے جن لوگوں نے دعا کی گزارش کے لیے کہا ہے، ان سب کی دعاؤں کی قبولیت کے لیے بارگاہ رب العزت میں عظمت صدیقہ طاہرہ انسیہ حورہ حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ پر صلوات پڑھ دیں. اللہم صلی علی محمد. قابل قدر معزز و مکرم سامعین گرامی، عزاداران صدیقہ طاہرہ، ماتم داران مظلوم مدینہ، خداوند کریم کی بارگاہ میں، پروردگار کے محضر میں ایک انسان، ایک بندہ، ایک مخلوق پوری زندگی بھی اگر اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرے تو حق شکر ادا نہیں ہو سکتا. خواہش زہرا مصائب حسین کے عنوان سے یہ عزائے فاطمیہ کا سلسلہ جاری و ساری ہے. میرے حصے کی جو خمسہ مجالس ہے اس میں حیات طیبہ صدیقہ طاہرہ کے موضوع پر چند باتیں آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اللہ کی بارگاہ سے اخلاص کی توفیق طلب کر رہے ہیں کہ خداوند کریم ہم سب کو خدمت فاطمہ کرنے کی توفیق کرامت فرمائے. کل کی مجلس میں ایک بات میں نے عرض کی تھی کہ کوشش ہمیں کرنی چاہیے کہ اس دنیا میں قبر سے باہر اگر کامیاب زندگی گزارنا ہے اور قبر کے اندر کے مرحلوں کو بہتر بنانا ہے تو محمد و آل محمد علیہ السلام کی خدمت کریں، خدا کی عبادت کریں، خدا کی اطاعت کریں. یہی وہ ہماری زندگی کی دولت ہے، یہی وہ زندگی کا سرمایہ ہے کہ جو خدا ہمیں اپنی بارگاہ سے ان تمام اعمال کے لیے اجر اور صلہ عطا کرتا ہے. عزائے فاطمیہ کی یہ مجلسیں کہ جس میں اللہ نے خاص طور سے، میں اپنے ہمسن اور کمسن بھائیوں سے خطاب کر رہا ہوں کہ ان موقعوں کو، ان مجلسوں کو، ان عزا کو
ये जो तस्किरा हो रहा है, ये जो ज़िक्र हो रहा है, इसे हम अपने लिए रस्म के तौर पे, रिवाज के तौर पे कि मजलिसें होती थी तो आज हम चलें। एक बात याद रखिएगा कि दीनी प्रोग्राम जब जहाँ जैसे जिस अंदाज़ में हो जो पढ़े, चाहे वो कुरान की आयात हों या मासूमीन अलैहिस्सलाम की रिवायत हो, जहाँ भी मोहम्मद वाले मोहम्मद का तस्किरा हो रहा है, वहाँ जब भी आप जाएँ तो इस यकीन के साथ जाएँ कि बड़ों की बारगाह में जा रहे हैं, खाली हाथ वापस नहीं आएंगे। तवज्जो फरमाइए, दुनिया का भी दस्तूर है, मिजाज बशरियत भी है कि जब एक छोटा बच्चा अपने बड़े से कुछ मांगने की कोशिश करता है तो इस यकीन के साथ मांगता है कि मैं अपने माँ से, अपने बाप से, अपने जद से, जिससे भी मांग रहा हूँ तो वो खाली हमें वापस नहीं करेंगे। तो जिसकी बारगाह में हम और आप बैठे हुए, ये वो घराना है कि जो अता के हवाले से पहचाना जाता है, जो सखावत के हवाले से दुनिया में मारूफ है। यहाँ पे अगर कातिल भी आ जाए तो शीर पी के वापस जाता है। यहाँ पे अगर अखलाकी एतबार से तारीख आपके पेश नज़र है कि अगर कोई सबो शतम करने वाला भी आ जाए तो किरदार इमाम हसन हमारे पेश नज़र है कि जब आल मोहम्मद ने अपना अखलाक, अपना किरदार दिखाया तो सामने वाला आया तो दुश्मन बनकर जाता है इनकी विलायत और इनके अखलाक का कलमा पढ़ के। तो हम उन्हीं के तस्किरे से अपने दहन को, अपनी फ़िक्र को, अपने ज़िक्र को, अपनी बज़्म को रौनक अता कर रहे हैं और अल्लाह की बारगाह से उम्मीद है कि इस अदाए फ़ातमी में हम अल्लाह की बारगाह में जो भी तलब करेंगे अल्लाह फ़ातिमा के सदक़े में हमें अता करेगा। जन्नतुल बकी की तामीर के लिए हम और आप कोशिशें करते हैं, अल्लाह की बारगाह में दुआ करें कि जन्नतुल बकी की तामीर हो जाए। मिलजुल के सिद्दीक़ा की अज़मत पर सलावात पढ़ दें। अज़ीज़ान गिरामी, ख़िदमत फ़ातिमा जो अदाए फ़ातमी के ज़रिए हम कर रहे हैं और हमें करना चाहिए, ये ना कोशिश करें कि कोई हमें बुलाए कि आप ये काम करें, आप फर्श अज़ा बिछाएं। आज तो माशाल्लाह मुख्तलिफ सेंटर्स बने हुए हैं, वहाँ अराकीन होते हैं, काम करते हैं, सब बिल्कुल एहतमाम के साथ मैनेज होता है, लेकिन कोशिश हम ये करें कि हमसे जो हो सकता है वो हम मौका जो है वो गनीमत जानकर अपने हिस्से का सवाब खुद जाके बढ़ के हासिल करें। कुरान मजीद की आयत है कि नेकियों की तरफ कदम बढ़ाने में कभी पीछे न रहना, अपने आप को अल्लाह की नेकियों से, अपने आप को खुदाबंदे करीम ने जहां तुम्हें देखना चाहा है वहां जाने में कभी पीछे न रहा करो। हम और आप बिल्कुल आप आमादा हैं, खिदमत फातिमा कर रहे हैं मजलिस फातिमा में। ये वो खिदमत है कि जिसकी तमन्ना, जिसकी ख्वाहिश सिर्फ ज़मीन वाले नहीं करते बल्कि आसमान वाले भी करते हैं। मैं एक रिवायत शेख अब्बास कुमी अलरहमा की किताब बैतुल ऐज़ान से आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ कि फ़ातिमा की खिदमत करने की तमन्ना किन शख्सियतों को है। एक ऊँची आवाज़ में मिलजुल के सलावात पढ़े मोहम्मद वाले। तवज्जो फरमाइए अज़ीज़ाने गिरामी, फ़र्श अज़ा पे बैठे हैं, फ़र्श फ़ातिमा पे बैठे हैं, उम्मीद है कि इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की निगाह करम हम पर होगी। वक्त के इमाम को पुकार रहे हैं कि मौला आपकी दादी, आपकी जद्दे माजदा की मजलिस में हम बैठे हैं, अभी तक हम जैसे भी थे, हम जिस अंदाज में भी ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन आज आपकी दादी की मजलिस में बैठे हैं, अपनी सरकार से हमें खाली हाथ न लौटाइएगा। फ़ातिमी खिदमत का क्या सिला है, क्या अजर है, वो मैं आपकी खिदमत में रिवायत के ज़ैल में पेश कर रहा हूँ। शेख अब्बास कुम्मी बहुत बड़ा नाम है, बहुत मुकद्दस नाम है, ये नाम ऐसे ही थोड़ी हो गया। शेख अब्बास कुम्मी भी एक आम इंसान थे, बचपने से लेकर नौजवानी, नौजवानी के बाद जवानी और वो उम्र आई, एक किताब उन्होंने लिखी जिसका नाम मफातिहुल जनान। आज हर शिया घर में माशाअल्लाह मफातिहुल जनान नाम की किताब है। मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ, खिदमत फ़ातिमा का खुदा अज्र क्या देता है, इसको हम अपनी ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी का महवर बनाएँ। शेख अब्बास कुम्मी की किताब मफातिहुल जनान पहले किताबी शक्ल में लोगों के घर की लाइब्रेरी में किताब होती थी, लोग अपने घर में मफाती खोलते थे, माशाल्लाह आज मोबाइल में सॉफ्ट कॉपी की शक्ल में है। तो शेख अब्बास कुम्मी को ये मर्तबा मिला कैसे? शेख अब्बास कुम्मी ने बहुत सी किताबें और भी लिखी हैं, बहुत से उनके शागिर्द पूरी दुनिया में उस वक्त भी गुजरे मदरसे के हवाले से, दिन की तालीमात के हवाले से, लेकिन जो अज्र उन्हें मिला मफाती के ज़रिए वो और किसी नाम से, किसी वसीले से आप उनका नाम नहीं जानते।
शेख अब्बास कुम्मी को अल्लाह ने मर्तबा यह दिया कि आज नजफ जाए मौला अली के हरम में, जहां मौला अली के हरम में कुरान मजीद आपको नजर आएगा, वही बिल्कुल मुत्तसिल मफातुल जनान जैसी अजीम दुआ की किताब है। आप मशहद जाएं, बारगाह इमाम रजा में यह किताब जलवा अफरोज है। मदीने चले जाएं, आपको वहां यह किताब मिलेगी। हर अतबाए मुकद्दसा में आप जाएं, हर जगह आपको शेख अब्बास कुम्मी की यह किताब मिल जाएगी। इन्होंने जो खिदमत की, यह खिदमत मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए की और खुदा वंदे करीम की बारगाह से अजर हासिल करने के लिए की। इन्होंने जब मफातुल जनान जैसी किताब लिखी तो इस किताब का सवाब, किताब लिखने के बाद लोग उसे इंतसाब करते हैं, हदिया करते हैं, मुअनवन करते हैं, तो शेख अब्बास कुम्मी अलैहिर्रहमा ने अपनी इस अजीम किताब को जब तहरीर किया, तवज्जो फरमाइएगा, इससे पहले और दुआओं की किताब मंजर आम पे आई, किताबुल इकबाल, किताबुल मुंतहिल आमाल, बहुत सी किताबें आईं, लेकिन जो शोहरत मफातुल जनान को हासिल है वो शोहरत और किसी को नहीं है। ये शोहरत कैसे मिली? शेख अब्बास कुम्मी अलैहिर्रहमा ने जब अपनी किताब मफातुल जनान को मुरत्तब किया, जब किताब को उन्होंने कंपाइल कर लिया, तो किताब जब तैयार हो गई तो अल्लाह की बारगाह में इस किताब को तैयार करने के बाद शेख अब्बास कुम्मी अलैहिर्रहमा ने कहा, या अल्लाह, मैं इस किताब को बारगाह फातिमा में हदिया करता हूँ। तवज्जो फरमाए अज़ीज़ाने गिरामी, किताब अभी तक किताब थी, लेकिन जैसे ही बिनते रसूल सकलैन से इस किताब को निस्बत मिल गई, अल्लाह ने इतनी शोहरत अता कर दी कि जहां खुदा का कलाम है वहां शेख अब्बास कुम्मी की किताब आपको नजर आएगी। एक सलवात पढ़े मिलजुल के अजमत फातिमा ज़हरा सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अज़ीज़ाने गिरामी, खिदमत फातिमा का जज्बा पैदा करें हम और आप, इन मजलिसों के जरिए हम पैदा कर सकते हैं। हम फातिमा ज़हरा सलाम अलैहा के गम के हवाले से अपने आप को वक्त के इमाम की नुसरत के लिए तैयार कर सकते हैं। एक किताब जिसे उन्होंने मंसूब कर दिया और कहा, या अल्लाह, इस किताब का सवाब मैं फातिमा के महजर में हदिया करता हूँ। अल्लाह ने वो शोहरत अता की कि आज पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी तशय्यो है वहाँ शेख अब्बास कुम्मी अलैहिर्रहमा की किताब है। लोग सूरह यासीन भी पढ़ते हैं तो मफातुल जनान को खोल लेते हैं। ये निस्बत आप देखें, खिदमत फातिमा का जो जज्बा है, जो इनकलाब है, वो इनकलाब कहाँ से आया वो आपकी खिदमत पेश कर रहा हूँ ताकि ईमान में इजाफा हो। जब उर्दू का ये मफहूम सही अंदाज में समझ में आ जाए तो अपने हाथों को अपनी जबान से बारगाह सैयदा में अपनी मोहब्बत का इजहार कीजिएगा। रसूल इस्लाम एक दिन पैगम्बर इस्लाम अली इब्न अबी तालिब की चौखट पे आए, मौला के घर आए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। अजीज आने का मिलजुल के इससे बेहतर सलावात पढ़ दे, मुझसे बेहतरीन जाकिरीन को आपने सुना है, इससे बाद भी सुनेंगे, लेकिन अजीज आने गिरामी, अजाए फातिमी को, अजाए फातिमी के उनवान से तालीमात फातिमा को अपनी जिंदगी में कैसे ढालें? तालीमात फातिमा क्या है? शहजादी ने 18 साल में अपने सर के सफ़ेद बाल को भी देखा, अपने शिकस्ता पहलू को भी देखा। गौर कीजिए कि आखिर ये तमाम हालतें, ये कैफियतें वाक़े क्यों हुई। विलायत अली की पहली मुदाफ़िया सैयदा सलामुल्लाह अलैहा है, दीन के दिफा की खातिर दरबार तक भी जाना पड़ा तो शहजादी गई। रिसालत के तहफ्फुज की खातिर शहजादी को जो मसाइब उठाने पड़े, शहजादी ने पीछे अपने आप को नहीं रखा। आप देखें, शहजादी ने 18 साल की जिंदगी में हमारे लिए, आपके लिए, मिजाज बशरियत अगर अपनी औकात समझ जाए तो चौखटे फातिमा से कभी इंसान दूर नहीं हो सकता। रसूल इस्लाम आए, देखा क्या कि एक तरफ इमामत का शहनशाह अली है, एक तरफ इस्मत की मलका फातिमा है, बीच में चक्की है, एक तरफ यदुल्लाह चक्की पे हाथ सर्व कर रहा है, मौलाए कायनात अपने हाथों से चक्की चला रहे हैं, और एक तरफ शहजादी कौनैन अपने हाथों से चक्की चला रही है। रसूल इस्लाम आए और आने के बाद जब देखा कि फातिमा चक्की चला रही है, तो रिसालत जिसके सदक़े में नबियों को मिलती है, ताजदार अम्बिया, मुख्तार कायनात, वो मोहम्मद
उस जगह आए जहां फातिमा बैठी थी। मैंने कहा ना, खिदमत फातिमा की भीख अल्लाह से हमें मांगना चाहिए। फातिमा के पास आए और अपनी बेटी की बारगाह में अर्ज करते हैं कि बेटी फातिमा, आप यहां से उठ जाएं, हसनैन को अपनी आगोश में ले, उन्हें संभाले, मुझे चक्की चलाने दें। तवज्जो फरमाइएगा, रसूल इस्लाम आगे आए। आगे आने के बाद फातिमा जहरा उठी, इमाम हसन और इमाम हुसैन को अपनी आगोश में लिया। उसके बाद एक तरफ फातिमा की खिदमत इमामत कर रही है, एक तरफ सैयदा की खिदमत रिसालत कर रही है। जिस खिदमत को रिसालतो इमामत अपना मुकद्दर समझे उसे फातिमा कहते हैं। एक सलवात पढ़े मिलजुल की अजमत सैयदा सलाम तवज्जो फरमा। जिस शरफ को शहनशाह नजफ अपने लिए शरफ समझे उसे सैयदा कहते हैं। जिस नसीब को रसूल इस्लाम खुश नसीबी समझे उसे फातिमा कहते हैं। फातिमा आम बशरियत का नाम नहीं है, आम खातून का नाम नहीं है। रसूल इस्लाम के आखिरी वसी और जानशीन ने एक फिक्रा कहा कि इब्नते रसूलुल्लाह है सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि ली उसवतुन हसनतुन। हमारा आप किसकी तमन्ना नहीं है कि इमाम ज़माना की हम मदद और नुसरत करें। हम जिंदगी में इसीलिए जिंदा रहते हैं कि काश के इमाम ज़माना की ज़ियारत हो जाए। हम में आप में किसकी ख्वाहिश नहीं है, किसकी तमन्ना नहीं है। हर आदमी चाहता है कि एक दफ़ा यूसुफ़ ज़हरा की हम ज़ियारत कर लें, एक दफ़ा अपने वक्त के इमाम को देख लें। इमाम ज़माना अपनी तरफ से हमें आके कह दे कि आए मेरे शिया तुम कैसे हो। सबकी तमन्ना होती है। अगर आप इमाम ज़माना के बहुत करीब होना चाहते हैं तो मराजे कराम कहते हैं कि उनकी दादी फातिमा की खिदमत खुलूस दिल के साथ करो। इमाम ज़माना की ये हदीस कोई खिताबत नहीं है कि मेरे लिए नमूने अमल मेरी दादी फातिमा जहरा, मेरे लिए आइडियल मेरी जद्दे माजदा फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा। बहुत बड़ी बात है, इंशाल्लाह इसकी तशरीह आगे की मजलिसों में भी मैं करूँगा। खिदमत फातिमा को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाए। ये वो बीबी है कि जिसकी खिदमत के ज़रिए हम पहले मोहम्मद से लेकर आखिरी मोहम्मद सबकी खुशनुदी हासिल कर सकते हैं। आज जिस आलिम दीन का इंतकाल हुआ, आयतुल्ला सैयद मोहम्मद सादिक रूहानी अल रहमा, ये मुदाफ़े अहले बैत थे, विलायत अली में सरशार पूरी ज़िंदगी गुजारी, खिदमत फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा में कभी इन्होंने कोई कोताही नहीं की। आज अल्लाह ने क्या अज्र दिया है कि आप उनके रिश्तेदार भी नहीं हैं, लेकिन जहाँ जहाँ विलायत फातिमा का सूरज रोशन है वहाँ वहाँ सैयद सादिक रूहानी ताबसरा की मजलिस इसाले सवाब भी रखी जा रही है, सूरह फातिहा भी पढ़ा जा रहा है। क्यों? इसलिए कि इन्होंने वफादारी फातिमा से की है, आले मोहम्मद के वफादार। इनसे सवाल किया गया कि शहजादी कौनैन पर जो इतने मजालिम ढाए गए, नबी की इकलौती बेटी पर इतने जुल्म व सितम ढाए गए, क्या ये रिवायतें सही हैं, क्या इन रिवायतों पर हम यकीन कर सकते हैं? तो सैयद सादिक रूहानी ताबसरा का बयान है कि फातिमा जहरा पे जो मसाइब ढाए गए, हमारा फ़र्ज़ है, हमारी जिम्मेदारी है कि हम शहजादी कौनैन के गम के हवाले से मजलिसों का इनेकाद करें, और जहाँ जहाँ फातिमी मजलिस भी करेंगे शहजादी कौनैन का फ़र्ज भी छाएंगे, यकीन माने कि वहाँ वक्त का इमाम ज़रूर हाजिर होगा। इतने बड़े आलिम का आज इंतकाल हुआ, उनके इसाले सवाब के लिए, दर्जात की बुलंदी के लिए बुलंद तरीन सलावात पढ़ दें। अज़ीज़ाने के नबी, ये खिदमत सैयदा, ये खिदमत फ़ातिमा के जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को आले मोहम्मद की वफादारी में गुजार दी, अल्लाह ने क्या शरफ अता किया। कोशिश करें अपनी ज़िंदगी से कि ये जो ज़िंदगी हम गुजार रहे हैं इस ज़िंदगी को हदफ और मकसद नहीं, बल्कि इस ज़िंदगी को उस ज़िंदगी के लिए हदफ बनाए और सवारी बनाए कि इस पर सवार हो के हमें वहाँ जाना है। रिवायत सुने अज़मत फ़ातिमा के हवाले से, पैगंबर इस्लाम किताब अनवारे फातिमा से मैं पढ़ रहा हूँ। पैगंबर इस्लाम ने एक दिन शहनशाह नजफ को देखा, मौलाए कायनात को देखा। मौला कौन है? फजाइल के कमालात जहाँ ख़त्म हो जाएं वहाँ अली की फजीलतों का आगाज़ होता है। तवज्जो फरमाइएगा, जहाँ फजीलतें ख़त्म हो जाती हैं वहाँ अली के फजाइल का आगाज़ होता है। अली इब्न अबी तालिब फजाइल में कोई कमी नहीं है, लेकिन पैगंबर एक दिन अली को देखते हैं और देखने के बाद कहते हैं, या अली,
आपको तीन ऐसी फजीलतें मिली हैं कि जो मुझ मोहम्मद को भी नहीं मिली। फातिमा कौन है? माँ हैयल फातिमा। फातिमा कहते किसे है? अल्लाह ने जब मोहम्मद को फातिमा दिया तो एक मुकम्मल सूरा बना दिया जिसे सूरह कौसर कहते। अल्लाह के इस नबी ने अली को देखकर कहा कि खुदाबंदे करीम ने या अली आपको तीन ऐसी फजीलतें अता की हैं कि जो मुझ मोहम्मद को भी अता नहीं हुई। बहुत हल्के से आप सुन रहे हैं, अब जरा सा रिवायत का वजन आप मुलाहिजा करें। किस अली को कह रहे हैं? कि जो अली फजीलतों का काबा है, जो अली फजाइल का। कहीं अली ने कोई रिवायत आप दिखा दे कि अली ने कहा कि मुझे इस फजीलत पे बहुत फख्र महसूस हो रहा हो, मुझे इस फजीलत पे बहुत इत्मीनान है? नहीं, कहीं अली ने किसी फजीलत पे अपने फख्र महसूस नहीं किया। वो अली तो ऐसा है कि जिसके लिए दुश्मनों ने कसीदे पढ़े। क़िबला बैठे हुए हैं, एक बहुत मुकद्दस नाम हमारे अहले सुन्नत बिरादरान में गुजरा है जिसका नाम इब्ने हदीद मोतज़ली है, बहुत बड़े आलिम उनके यहाँ के, और उन्हें एक किताब लिखी है सवायक़ मुहर्रका, बिजली गिराने वाली। और ये पूरी किताब जो है ये तशय्यो के अगेंस्ट में किताब लिखी गई, लेकिन जब किताब पढ़ेंगे तो आले मोहम्मद के फ़ज़ाइल का कौसर आपको नज़र आएगा, जो किताब उन्होंने फजीलत मोहम्मद आले मोहम्मद के हवाले से लिखी। अली इब्ने अबी तालिब को जब रसूल इस्लाम ने कहा तीन फजीलतें अली आपको ऐसी मिली हैं कि जो मुझ मोहम्मद को भी नहीं मिली, फातिमा कहते किसे? अली मुतहय्यर हुए कि या नबी अल्लाह, वो फजाइल कौन से हैं कि जो अल्लाह ने मुझे अता किया और आपको नहीं मिले? पैगंबर इस्लाम जब ये कलाम कर रहे थे और इमाम ये कलाम सुन रहे थे तो पूरी कायनात मोहम्मद और अली के इस कलाम को सुनने के लिए अपनी समातों के दरवाजे को खोल चुकी थी। अब मोहम्मद बोलने वाले, अली सुनने वाले। कौन अली? के जिसके लिए इब्ने हदीद मोतज़ली ने एक कसीदा लिखा, सात बैत का एक कसीदा है कि जिसको आज आप जब नजफ जाएंगे तो जहां मौलाए कायनात की जरी है उसकी दीवार पर, छत पर इब्ने हदीद मोतज़ली का यह कसीदा लिखा हुआ है अरबी में। उसका मफहूम मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, अली कौन है, और उस अली के फजाइल में फातिमा के जरिए जो फजीलतों का इजाफा हुआ वो फजीलत कितनी बड़ी फजीलत होगी। आमादा है सुनने के लिए? इब्ने हदीद मोतज़ली ने एक पूरा मुकम्मल कसीदा लिखा। क्या कसीदे का मफहूम है? वो कहता है मुसलमानों, जब मुझे हज का सवाब लेना होता है तो मैं मक्का नहीं जाता। लोग हज का सवाब हासिल करने के लिए खाने काबा जाते हैं, तवाफ़े खाने काबा करते हैं तब उन्हें हज का सवाब मिलता है, लेकिन जब इब्ने हदीद को हज का सवाब लेना होता है तो मैं अली के रोज़े का तवाफ़ करता हूँ। तवज्जो फरमाए, अगर रिवायत का मफहूम समझ में आ जाए तो पूरी ताकत से अली की बारगाह में सलाम अर्ज कीजिएगा। क्या कहता है? कि मैं हज का सवाब लेने के लिए मक्का नहीं जाता, मुझे जब हज का सवाब चाहिए होता है तो मैं नजफ जाता हूँ, अली के रोज़े का तवाफ करता हूँ। इसने दलील पेश की, लोगों ने कहा कैसे वो सवाब तुम्हें मिलता है? ये दलील पेश करता है जिस काबे में अली तीन दिन रहे जब वो तवाफ के काबिल होता है तो जिस नजफ में अली आज तक मौजूद है। एक सलवात पढ़े मिलते तवज्जो फरमाइए। मौला सलामत रखे वो फजाइल का शहनशाह के जिसे दुश्मनों ने भी तस्लीम किया है। जो अली तीन दिन काबे में रहा वो तवाफ के काबिल है, तो जिस नजफ में अली आज तक रहे हों वहां अगर हम तवाफ करें तो फिर हमें सवाब नहीं मिलेगा। आप माशाल्लाह आपके चेहरे मुस्कुराने लगे, और अली के फजाइल पे जो चेहरे नहीं मुस्कुराए मैं दुआ करता हूँ कयामत तक उनके चेहरे पे हंसी ना आए, इसलिए कि आले मोहम्मद के फजाइल पे वही मुस्कुराता है जिसके ईमान में रोशनी होती है। मुझे अपने ही किसी ज़माने का एक मतला याद आ रहा है, शायद बम्बई में वो मतला मैंने कहा था, वो मैं सुना रहा हूँ ताकि फातिमा की जो फजीलत अली को मिली है वो मैं आपकी खिदमत में पेश करूँ। जो लोग अभी तक खामोश हैं मैं चाहता हूँ कि सभी यहाँ पर अली के फजाइल के कौसर से इफ्तार कर लें। एक मतला मैंने बहुत पहले कहा था, याद आ गया, बरजस्ता सुनाई देता हूं। अली के बुग्ज में जो शख्स भी अलील हुआ, तवज्जो फरमाइएगा, मैं चाह रहा हूं कि सभी सुभान अल्लाह की मंजिल में आए यहां से वहां तक। अली के बुग्ज में, अलील अपने छोटे भाइयों के लिए बीमार, अली के बुग्ज में जो शख्स भी अलील हुआ, जलील नाम भी रख करके वो जलील हुआ। सलामत रहे आप।
एक ऊंची आवाज में सलावात पढ़ते हैं शहंशाह फरीद। मिल गया तवज्जो फरमाइए। अली के बुग्ज में आप देख लीजिए जबान का तलफ्फुज़ बिगड़ चुका है। नाम रखा जाता है जलील, पुकारा जाता है जलील। तो आले मोहम्मद अली वो हैं कि जिनके यहाँ फजीलतें तवाफ करती हैं, जहाँ फजीलतें आके अली को सलाम अर्ज करती हैं। अल्लाह ने वो अली हमें अता किया है, अल्लाह ने वो फातिमा अता की। अब पैगंबर कह रहे हैं ए अली, तीन फजीलतें आपको ऐसी हैं जो मुझ मोहम्मद को भी नहीं मिली। अली ने कहा या नबी अल्लाह जल्दी बताएं। अब अल्लाह के नबी ने कहा ए अली, वो तीन फजीलतें ये हैं कि जैसा ससुर, जैसा खुसरे मोहतरम आपको मोहम्मद मिला। नहीं सरकार, इतने हल्के से सुनेंगे फजाइल। जैसा ससुर मुझ मोहम्मद आपको मिला, मुझ मोहम्मद को भी वो शरफ नहीं मिला। जैसे बेटे हसनैन आपके सुलभ से आपको मिले, वैसे बेटे मुझे भी नहीं मिले। जैसी सिद्दीका फातिमा आपको मिली, सलामत रहे। वो सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहि सलाम सल्ले अला अज़ीज़ाने गिरामी। फातिमा को देखकर अल्लाह मोहम्मद को कह रहा इन्ना आतैना कल कौसर। अभी तक कितने फजाइल अता किए, कभी अल्लाह ने नहीं एहसान जताया। मोहम्मद यासीन बना दिया, मुदस्सिर का लकब दे दिया। मोहम्मद आपको मैंने अर्श पे मेराज पे बुलाया, कभी अल्लाह ने। लेकिन जब फातिमा दिया तो क्या कहा इन्ना आतैना कल कौसर। तवज्जो फरमाए, अल्लाह ने जब मोहम्मद को फातिमा दिया, ये इस आयत इस सूरे का पस मंज़र ये है कि रसूल इस्लाम को दो फर्जंद हुए थे, दोनों का इंतकाल हो गया था। पैगंबर इस्लाम को लोगों ने बहुत सताया, कभी ये मायूस नहीं हुए। कांटे बिछाए गए पैगंबर इस्लाम को, जो कांटे बिछा के इस्तकबाल करता था रसूल इस्लाम सलाम करते थे। ये अखलाक़ मोहम्मद था। एक ज़ईफ़ा का वाक़िया याद है, वो कूड़ा फेंकती थी, जब जब कूड़ा फेंकती थी पीछे मुड़ के नहीं देख रहे थे। जिस दिन कूड़ा नहीं आया उस दिन पीछे मुड़ के देख रहे हैं कि आज क्यों नहीं आया। तवज्जो फरमाए, रसूल इस्लाम ने अपना रास्ता नहीं बदला, अपने किरदार से कुफ्र के रास्ते को ईमान पे लेके आए थे। तवज्जो फरमाई, हम उसी फातिमा के इस अज़ा खाने में, इस बारगाह सैयदा में बैठे हुए हैं। फातिमा कहते हमारी जिम्मेदारी अज़ाए फातिमिया में। अगर अज़ाए फातिमिया की मजलिसों में अगर कमाल में इजाफा नहीं हो रहा है तो हम देखें कि जवाल के किस जेल में हम कैद हैं कि हम आज़ाद नहीं हो पा रहे हैं। अगर फातिमा के जिक्र से अगर एक ऐब हमारी ज़िंदगी का, हमारे हयात का अगर नहीं हमसे छूट रहा है तो हमें गौर करना चाहिए कि जो फातिमा हमें आतिशे जहन्नम से आज़ाद करने वाली हैं। तवज्जो फरमाए, वो सैयदा के जिनके नाम का ये असर है कि अल्लाह फातिमा के नाम में, इंशाल्लाह कल की मजलिस में मैं अर्ज़ करूँगा कि फातिमा के नाम की बरकत क्या है और फातिमा के कितने नाम अल्लाह ने आसमान पर रखे हैं। मार्फते फातिमा अगर पैदा करना है तो मुतालिया भी करें, सेल्फ स्टडी का वक्त तो नहीं है। उलमा और ज़ाकिरीन की मजलिस में जाएं तो बग़ौर सुने और मार्फत के ख़जाने को लेकर जाएं, यही वो करेंसी है जो कब्र में चलेगी। हमारी करेंसी तो कब बंद हो जाए कोई भरोसा नहीं है, लेकिन ये वो करेंसी है कि जो कभी ख़त्म और बंद नहीं होने वाली है। एक सलवात पढ़े मिलजुल के अज़मत सैयदा सलाम। अज़ीज़ाने गिरामी, अल्लाह ने मोहम्मद को कहा इन्ना आतैना कल कौसर, ए मोहम्मद मैंने आपको कौसर अता किया। इमाम से पूछा गया कि कौसर से मुराद क्या है। पैगंबर इस्लाम को बहुत सताया गया, कभी परेशान नहीं हुए, लेकिन जब बेटे इस दुनिया से इंतकाल फरमा चुके तो लोगों ने अरब के ताना देना शुरू किया, आप तो अबतर हैं, आपकी नस्ल मुनक़ता हो गई, अब रिसालत का चिराग कौन जलाएगा, अब आपका ये जो कारवान चल रहा था अब इस कारवान हिदायत को लेकर कौन चलेगा। पैगंबर इस्लाम इस मकाम पे आके उनके दिल को ठेस लगी और पैगंबर एक कैफियत में ऐसा मायूस हुए कि खुदा ने कहा कि मोहम्मद इन्ना आतैना कल कौसर, आप मेरे हबीब हैं, मैं आपका खुदा आपका खालिक हूं। मोहम्मद आप मायूस हो जाएंगे तो फिर दुनिया में सूरज चमकेगा किस लिए। तवज्जो फरमाइएगा, ए मोहम्मद अगर आप परेशान हो जाएंगे तो फिर मुश्किल कुशा को मैं क्यों भेजूंगा मुश्किल कुशाई के लिए। तवज्जो फरमाइएगा,
अल्लाह कह रहा मोहम्मद आप रंजीदा ना हो, इन्ना आतैना कल कौसर, जिस रिसालत की परेशानी को दूर करने के लिए, या जुमला बदल कर कहो जिस मोहम्मद की परेशानी जिस शख्सियत से दूर हुई उसे फातिमा कहते हैं। एक सलवात पढ़े मिलजुल की अजमत सैयदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, माशाल्लाह अच्छा खासा मजमा, एक बेहतर सलवात पढ़ दे अजमत सैयदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह ने खुदावंद करीम ने मोहम्मद को कहा इन्ना आतैना कल कौसर, ए मोहम्मद मैंने आपको कौसर अता किया। सादिक आले मोहम्मद से पूछा गया कि कौसर से मुराद क्या है, तो आपने कहा मेरी जद्द माजदा सैयद आलमियान हज़रत इंसिया हौरा अज़रा बतूल फातिमतु जहरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात बाबरकत। मैंने कल की मजलिस में कहा था परेशानियों को दूर करना है तो फातिमा से रिश्ता ईमान मजबूत कर लीजिए। जब मोहम्मद की परेशानी दूर करने के लिए अल्लाह ने फातिमा जैसी दौलत अता की, तो अगर हम अपनी परेशानियां मुश्किल अपने तमाम तर वो टेंशन वो तमाम तर कैफियत ज़िंदगी जिसमें हम मुबतला हो जाते हैं इनको अगर दूर करना है तो अपनी ज़िंदगी के ईमानी रिश्ते को फातिमा जहरा से मजबूत बनाएं। अगर अपनी ज़िंदगी को बाबरकत बनाना चाहते हैं तो सिद्दीक़ ताहिरा की अजमत को सलाम किया करें। ये वो चौकट है कि जहाँ पे आने के बाद कोई खाली हाथ नहीं जाता। लेकिन अल्लाह ने जब मोहम्मद को फ़ातिमा दिया तो एहसास देखे कि अल्लाह ने फ़ातिमा को देने के बाद मोहम्मद की जिम्मेदारी को भी बढ़ाया है। अब ज़रा सा आज की मजलिस में अपनी जिम्मेदारियों को भी महसूस करके उठे हम और आप। अल्लाह ने मोहम्मद को जब फ़ातिमा अता किया तो अल्लाह ने कहा कि मोहम्मद फातिमा ऐसे मैं आपको नहीं दूंगा, आपको फातिमा मैंने अता किया, मैं आपसे कुछ लेना भी चाहता हूं। फातिमा देने के बाद अल्लाह अपनी बारगाह में कुछ तलब कर रहा है। पैगंबर इस्लाम इबादत करते थे, हम और आपने सुना है कि पैगंबर इस्लाम की नमाजें क्या कहने, इबादत इलाही में उनसे बेहतर कौन इबादत कर सकता है। लेकिन जब रसूल इस्लाम रात की तन्हाई में उठ के अल्लाह की बारगाह में अल्लाह अकबर कहते थे, पूरी की पूरी रात अल्लाह की इबादत में गुजर जाती थी, तो पाँव में वरम पड़ जाते थे, छाले पड़ जाते थे। तो अल्लाह ने एक सूरह जिसे सूरह मुज़म्मिल कहते हैं उसकी इब्तदाई आयत में अपने महबूब अपने हबीब से कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुमिल लैल इल्ला कलीला, ये मोहम्मद इतनी देर मत खड़े रहा करें, आपके पाँव में तकलीफ़ होती है, आपको जहमत होती है, मैं नहीं चाहता कि आपको जहमत हो, थोड़ी देर के लिए आप खड़े हो जाएं, इल्ला कलीला, लेकिन आप आराम करें, कुमिल लैल इल्ला कलीला। अल्लाह मोहम्मद से कह रहा है कि आप इतनी ज़्यादा नमाजें ना पढ़ें, इतनी ज़्यादा मेरी इबादत ना करें, आराम कर लिया करें। लेकिन वही खुदा, ज़रा सा अपनी ज़िम्मेदारी को महसूस कीजिएगा, जब अल्लाह ने सैयदा फ़ातिमा अता किया तो अल्लाह ने मोहम्मद जिससे कहा कि आराम किया करें, ज्यादा देर ना खड़े रहा करे, अल्लाह मोहम्मद से कह रहा है इन्ना आतैना कल कौसर, ए मोहम्मद मैंने आपको फातिमा अता किया, फसल्ले ले रब्बे का वनहर, अब आप आराम ना करें, मेरी बारगाह में नमाजें भी पढ़े और कुर्बानी भी पेश कीजिए। एक सलवात पढ़े मिलजुल की अजमत सैयद आलमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद। अज़ीज़ाने गिरामी एहतराम सैयदा अज़मत फ़ातिमा, मोहम्मद को फ़ातिमा देकर अल्लाह कह रहा कि फ़ातिमा मैं ऐसे नहीं दूंगा, आपको मेरी बारगाह में कुछ पेश करना है। तो अल्लाह ने हमारी कौम को हमारे दिलों में अगर विलायत सैयदा रखा है, अगर मोहब्बत फ़ातिमा की दौलत से हमें सरफराज किया है, तो अज़ीज़ाने गिरामी हम अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करें। अल्लाह ने मलकुल मौत की मुलाकात से पहले हमें बहुत मौके दिए और इसी मौके के लिए एक खातून उठी, उसके शौहर ने कहा कि जाओ सैयदा की बारगाह में जाकर मेरे लिए सवाल करके आओ। क्या सवाल करूं, जाके पूछो कि मैं बहुत खिदमत करता हूं, मैं बहुत दीनदार हूं और मैंने यहां काम किया वहां काम किया और शहजादी के हवाले से खिदमतें मेरी जारी हैं, लेकिन अभी तक मेरा दिल मुतमईन नहीं है कि मैं वाकयन आले मोहम्मद की बारगाह में उस तरह कबूल शुदा हूँ, मकबूल हूँ या नहीं हूँ। तो जाके आज शहजादी कौनैन की बारगाह में सवाल करना कि क्या मैं फातिमा का शिया हूं या शिया नहीं, क्या उनकी फेरिस्त जो रजिस्टर है उनके सामने चाहने वालों का, क्या उस रजिस्टर में मेरा नाम भी है या मेरा नाम नहीं है।
शहजादी कौनैन ने बहुत बलीग और फसी खुतबा नहीं दिया, कोई बहुत बड़ी तकरी एक जुमले में उस खातून से मियार मीज़ान शियत को पेश कर दिया। कहा कि अपने शोहर से जाके कह दो कि अगर खुदावंदे के एक जुमले में शहजादी ने तशय्यो का ट्रांसलेशन किया है। वो क्या सवाल करता है कि बारगाह शहजादी में जाकर आप सवाल करें कि क्या मैं उनका शिया हूँ या उनका शिया नहीं। शहजादी ने कहा अपने शोहर से जाके कह दो। अज़ीज़ाने गिरामी, समझने के लिए बहुत बड़ी तकरीर की ज़रूरत नहीं है, एक जुमला काफ़ी होता है। शहजादी ने एक जुमले में आने वाली नस्लों तक मफहूम तशय्यो को वाज़े किया। कहा जाके कह दो कि खुदावंद करीम ने जिन चीज़ों को उसके लिए हलाल किया है, अगर उसका पाबंद है, हराम खुदा से बचता है, तब तो मेरा शिया है। अगर ये दो कैटेगरी, ये दो क्वालिटी उसके अंदर नहीं पाई जाती तो कुछ भी हो जाए मेरा शिया नहीं हो सकता। एक सलवात पढ़े मिलजुल की अज़मत सैयद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला तवज्जो फरमाए। एक जुमले में अज़ीज़ाने गिरामी, किसी कॉन्फ्रेंस, किसी सेमिनार कहीं जाके पूछने की जरूरत नहीं है, किताबों में हदीसें लिखी हुई हैं। ख़ास तौर से मैं गुजारिश करूंगा कि अज़ाए फातमिया में जो किताबें उर्दू, इंग्लिश, हिंदी जिस जिस लैंग्वेज में तर्जुमा हो चुकी है, हम अपनी ज़िंदगी से मौका निकाल के थोड़ी देर के लिए उन किताबों को पढ़ें, हदीस फातिमा की तिलावत करें, खुतबे फदक को हम मुतालिया में लाएँ। इमाम सादिक बयान करते, मैं अपने शियों को कहता हूँ, वसीयत करता हूँ कि अपने बच्चों को मेरी दादी का खुतबा हिफ्ज कराओ, याद कराओ, उन्हें खुतबा फदक याद दिलाओ, इसलिए कि इसमें तौहीद से ले तक विलायत तक तमाम तर चीज़ें मेरी जद्द माजदा ने बयान कर दी। आज प्रॉब्लम यह है दीदाने गिरामी कि हम फातिमा से दूर हैं। आज मुश्किल यह है कि हम अपने वक्त के इमाम की मार्फत से दूर हैं। फातिमा जहरा की मजलिस में आने के बाद अगर हमारे ईमान में कमी हो जाए, इजाफा ना हो, आयतुल्ला सिस्तानी दामत ज़िलहुल आली से किसी ने आके कहा आगा मैं अपने वक्त के इमाम को राज़ी करना चाहता हूँ, कोई एक ऐसा अमल बताएं कि मैं अपने वक्त के इमाम से करीब हो जाऊँ, तो आयतुल्ला सिस्तानी ने तीन दफ़ा कहा, तीन मरतबा जुमला कहा कि सवाल करने वाले ने जब सवाल किया कि मैं अपने वक्त के इमाम से, मैं सैयदा से राज़ी, मेरी शहजादी मुझसे राज़ी हो जाए, मुझे कोई ऐसा वजीफ़ा, एक ऐसी दुआ, एक ऐसा अमल बताए। छः या सात महीने पहले का ये वाकया है, चंद लोग आए थे आगा की खिदमत में गए थे, हदीस इमाम की रोशनी में आगा ने एक जुमला हदीये समात किया, बड़ा अजीब जुमला है। आगा ने कहा कि अगर तुम चाहते हो कि पहले मोहम्मद से आखिरी मोहम्मद तक 14 मासूमीन अलैहिस्सलाम की फहरिस्त तुमसे राज़ी और खुशनूद रहे, तो फ़कत और फ़कत अली के शियों के साथ नेकी करो। यह आयतुल्ला सिस्तानी का पैगाम है कि अली के शियों के साथ नेकी करो, फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के शियों के साथ भलाई करो, उनकी बुराई से महफूज रहो। अगर कुल ईमान तक पहुंचना है तो पहले मोमिनीन की जो अजमतें हैं, मोमिनीन का जो मकाम है, उसे हम दर करें। इमाम ज़माना की बड़ी अजीब रिवायत है, इब्नते रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि ने उसवतुन हसनत, अल्लाह मेरी दादी, मेरी जद्द माजदा मेरे लिए नमूने अमल है। आज बम्बई ऐसी सरजमीन है कि जहाँ उलमाए कराम की वाफिर मकदार है। अज़ाए फातिमा माशाल्लाह इतनी ज़्यादा कसरत से, इससे बेहतर अंदाज़ में अज़ाए फातिमा की मजालिस हों, उन बस्तियों में हिंदुस्तान के चले जाएं कि जहाँ पे पूरी की पूरी तारीख गुजर जाती है लेकिन न कोई आलिम पहुँच पाता है, न फर्श अज़ा को बिछाया जाता है। अल्लाह ने हमें यहाँ मौका दिया है, इन मौक़ों से हम फ़ायदा उठाएँ। अज़ाए फातिमिया के हवाले से अगर हम कुछ खिदमत करना चाहते हैं तो बेहतरीन खिदमत अज़ाए फातिमिया का ये है कि अगर हमारे यहाँ कनीज़ान ज़हरा बेरेदा होकर घर से बाहर निकल रही हैं तो अज़ाए फातिमिया के सदक़े में उनके सर पे मलके इस्मत व तहारत बीबी के सदक़े में चादर डाल दें। ये अज़ाए फातिमिया का मफहूम है। अगर अज़ाए फातिमिया के ज़रिए आप शहज़ादी की खिदमत करना चाहते हैं, वक्त के इमाम के महज़र में पहुंचना चाहते हैं, तो अज़ीज़ाने गिरामी अगर कोई यतीम बच्चा है तो बग़ैर उसे यतीमी का एहसास दिलाए उसके लिए तालीम और तरबियत का वो मरकज़ कायम कर दीजिए कि उसे कभी एहसास ना होने पाए कि कोई मेरे ऊपर एहसान कर रहा है। यह नीयत रखे कि इसके दिल में फ़ातिमा की मोहब्बत है, मैं इसके साथ नेकी कर रहा हूँ कि फ़ातिमा के यतीम बच्चों के सदक़े में अल्लाह मेरे बच्चों को सलामत रखे।
ये वो तरीक़ा ज़िंदगी है कि जिसे सैयदा फ़ातिमा ने 18 साल की ज़िंदगी में हमें और आपको अपनी ज़िंदगी से अता किया है। हम और आप आज बैठे हुए हैं मजलिस फ़ातिमा में कुछ लेने के लिए। आज जिस मजलिस में भी चले जाएं, जब मादी चीज़ें बग़ैर आले मोहम्मद हमें दिए मजलिस से वापस नहीं करते, तबर्रुक लेकर हम जाते हैं, तो रूहानी चीज़ों को अगर हम तलब करेंगे तो आले मोहम्मद हमें कितना अता करें। इमाम ज़माना के इस जुमले को सुने, फिर इब्नते रसूलुल्लाह, मेरी दादी मेरे लिए नमूने अमल है। मस्जिद जमकरान में जो आज़ादार फ़ातिमा है, जो असल वारिस फ़ातिमा है, वो हमारे वक्त के इमाम हैं। हम और आप मजलिस में आते हैं पुरसा पेश करने के लिए कि अपने वक्त के इमाम की खिदमत में हम पुरसा पेश कर रहे हैं, लेकिन अज़ीज़ान गिरामी मारफत फ़ातिमा तक पहुँचना है तो खिदमत इमाम को अपनी ज़िंदगी का मरकज़ बनाए। मस्जिद जमकरान में शेख मोहम्मद नाम के एक शख्स थे, वो अपनी ज़ौजा के साथ मस्जिद जमकरान में गए। अल्लाह सबको ज़ियारत नसीब फरमाए। शब जुमा है, लोग आज भी जाते हैं जो ईरान में हैं, या ज़ायरीन जो ज़ियारत का टूर लेके जाते हैं, तो कोशिश करते हैं कि इन मकामात पे हम कम से कम शब जुमा में ज़रूर पहुँचे। और वो मस्जिद मारूफ भी है कि ये मस्जिद इमाम ज़माना के हुक्म से तामीर हुई है, आज मर्जे खलायक बना हुआ है, सारे लोग जाते हैं और उस मस्जिद की ज़ियारत करते हैं। शेख मोहम्मद ने अपना वाक़िया लिखा कि मैं अपनी ज़ौजा के साथ मस्जिद जमकरान में एक शब गया था आमाल करने। तवज्जो फरमाइएगा, हम अपने वक्त के इमाम से कितना गाफिल, अपने वक्त के इमाम को हमने कितना फरामोश कर दिया है। वो कहते हैं कि मैं मस्जिद में आमाल कर रहा था, आमाल तमाम हो गए, मेरी ज़ौजा भी इबादत इलाही में मसरूफ़ थी, मैंने क्या देखा, जब आमाल तमाम हो गए, नमाज मैंने पढ़ ली, इबादत की तस्बीह पढ़ रहा था मैं, और तस्बीह पढ़ के मेरा रुख मस्जिद जमकरान के दरवाज़े की तरफ था। मैं देख रहा था कि एक अचानक एक सैयद बुजुर्गवार सर पे अमामा बांधे हुए और एक नूरानी चेहरा मस्जिद जमकरान के अंदर वो दाखिल हुए। अंदर से मेरी कैफियत ये हुई, यानी कभी कभी ऐसा होता है कि इंसान कुछ नहीं करना चाहे, अचानक उस काम के लिए उसे इल्हाम हो जाता है, ये काम करो। उन्होंने कहा कि मैं बैठा तस्वीर पढ़ रहा था, उस सैयद को मैंने जो देखा तो मेरे अंदर ये एहसास हुआ कि ये दूर दराज से आए होंगे, तो क्यों ना एक मोमिन को पानी पिला दिया जाए, वो अल्लाह की इबादत करने आए हूँ। तो मैं अपनी जगह से उठा और उठने के बाद मैं मस्जिद में जहाँ पे पानी की सबील लगी थी उस कूलर के पास गया, मैंने एक गिलास पानी लिया और उस सैयद बुजुर्गवार की खिदमत में जाने का मैंने सलाम अर्ज़ किया। वो कहते हैं शेख मोहम्मद के उनके चेहरे का वो रोब था और वो कैफियत थी कि मैं ख़ुद उनकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा था और खींचा चला जा रहा था। मैंने उनकी खिदमत में ठंडा पानी पेश किया और कहा कि सैयद आप मुसाफिर मालूम होते हैं, आप इस पानी को पिए। जब उन्होंने पानी पी लिया तो रिवायतों में है कि जब आप किसी मोमिन के साथ कोई नेकी करें तो फौरन नेकी करने या किसी साहिल को कोई चीज़ अता करें तो साहिल को चीज़ अता करने के बाद फौरन उससे सवाल करें, मेरे हक़ में दुआ करो, आप उससे कहें कि अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल करेगा, मेरे लिए हाथों को बुलंद करके दुआ करो। तो इन शेख मोहम्मद ने कहा कि जैसे ही मैंने पानी पेश किया उन्होंने पानी पी लिया, तो मैंने उनकी खिदमत में एक जुमला कहा कि सैयद आप बहुत मुकद्दस और मुत्तकी मालूम होते हैं, आपके चेहरे में वो तकवा नज़र आ रहा है, मैं और आप इस दौर में गैबत इमाम में ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आपसे गुजारिश ये है कि अपने हाथों को बुलंद करके, इसलिए कि ये मस्जिद मस्जिद जमकरान है, यहाँ दुआएँ मुस्तजाब होती हैं, अपने हाथों को बुलंद करके ज़रा सा इमाम ज़माना के ज़हूर के लिए दुआ कर दी। शेख मोहम्मद कहते हैं मैंने जैसे ये जुमला उस सैयद की बारगाह में अर्ज़ किया, वो सैयद मेरे जुमले को सुनने के बाद ऐसा लग रहा था कि मैंने कौन सा ऐसा जुमला या उसके ऊपर कौन सी ऐसी मुसीबत आई कि उस सैयद की आंखों से आंसू जारी हो गए, वो ऐसे ज़ारो कतार रोने लगे। मैंने कहा कि सैयद आपकी शान में कोई बेअदबी कोई गुस्ताखी हो गई है। शेख मोहम्मद कहते जैसे ही मैंने तड़पते हुए कहा कि सैयद मैंने कोई गुस्ताखी बेअदबी कर दी है, उस सैयद बुजुर्गवार ने कहा कि इतना जो ठंडा पानी तुमने मेरी खिदमत में पेश किया है, आज मेरे शिया मेरे चाहने वाले अपनी ज़िंदगी में इस ठंडे पानी जैसी अहमियत भी मुझे नहीं देते। अजरकुम अलज़हरा, मौला कोई गम न दे सिवाय गम मोहम्मद वाले मोहम्मद। शेख मोहम्मद कहते जैसे उन्होंने यह जुमला कहा कि इस ठंडे पानी जैसी अहमियत भी आज मेरे चाहने वाले मेरे शिया अपनी ज़िंदगी में मुझे नहीं, शेख मोहम्मद ने कहा जैसे ही मैंने ये जुमला सुना मैं तड़प गया, मौला मुझे माफ़ कर दे,
ये कहना था कि वो आंखों से ओझल हो गए, लेकिन हम तक एक पैगाम पहुंचा गए कि तुम अपनी जिंदगी में पानी जैसी अहमियत भी नहीं देते। जब तुम्हें प्यास लगती है तो तुम पानी तक जाते हो, लेकिन मेरे जहूर की प्यास तुम्हें नहीं लगी है। अगर जहूर की प्यास होती तो मैं नमाज सुबह के मुसल्ले पे तुम्हें देखना चाहता हूँ, मैं तो नमाज शब के मुसल्ले पे तुम्हें देखना चाहता हूँ, मैं ज़ियारत आशूरा पढ़ते हुए तुम्हें देखना चाहता हूँ। लेकिन अज़ीज़ान गिरामी, आज हम इमाम ज़माना से गाफिल हैं। ये गफलती तो है कि जन्नतुल बकी के मिसमार को 100 साल होने को है, लेकिन अजीजों हम आवाज भी बुलंद नहीं करते, हम इतना खामोश है जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। इंशाल्लाह कल की मजलिस में मैं वो जिम्मेदारी बताऊंगा कि इस 2024 जो आने वाला है, जो 100 साल जन्नतुल बकी के इन्हदाम को होने वाले हैं, हम इस कुल्ला में रह के क्या कर सकते हैं। इमाम ज़माना कहते हैं, मेरे चाहने वालों, मेरे ऊपर बहुत जुल्म ढाए गए हैं, अपने आमाल से मुझे न रुलाना। यही तो उलमा बयान करते हैं, शब जुमा जब आती है हमारे नामा आमाल इमाम ज़माना की खिदमत में पेश किए जाते हैं। आमाल अच्छे होते हैं ना, यदुल्ला का फर्जन अपने हाथों को बुलंद करता है, या अल्लाह ये मेरा चाहने वाला है, ये मेरी जद्दा का आज़ादार है, इसके रिस्क में बरकत अता फरमा, इसे सेहत अता फरमा। लेकिन अजीजों, जब नामा आमाल में कोई कमी होती है, इमाम ज़माना रोते हुए कहते हैं, मेरे लिए मेरी दादी फातिमा की टूटी पसलियां काफी है। अज़रकुमल्लाह, मौला कोई गम न दे सिवाय गमे मज़लूमे करबला के। आप रोने के लिए आमादा है, ये रातें करबला वाली रातें हैं। मुझे यकीन है इमाम ज़माना हमारी इस मजलिस को सुन रहे होंगे, आपके इस गिरिये की आवाज सुन रहे होंगे। ए वक्त के यूसुफ़ ज़हरा, ए इब्ने फातिमा, हमें तौफीक अता फरमाए, हम उस अंदाज में गाय फातिमा करें जहाँ आप चाहते हैं। अज़ीज़ाने गिरामी, इमाम ज़माना की गुरबत सुनना। इमाम कहते हैं, मेरे लिए वो जुमला काफी है दादी का, जब फातिमा पे कुनफुज जसारत कर रहा था, फातिमा ने फिज़ा को आवाज दिया, एक जुमला कहा, ए बेटा मेहदी अलाजान, ए बेटा जहूर फरमाना, मेरे कातिलों से इंतकाम ले। अलानतुल्लाहुम्मा ज़ालिमीन इन्ना लिल्लाहि वा इन्ना इलैहि राजिऊन।